اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دس از آصف حسن ود دا ایپیسوڈ آف راہ فلا ونس اگین آئی ہیو بین رائٹ ہیئر ود دا ایشو ایگزیکٹلی دا موسٹ امپورٹنٹ ایشو آئی ہیو براٹ ٹو یو اینڈ آئی ہیو سلیکٹڈ دس ٹاپک اور ایشو واٹس ایور آئی ہوپ یو آر گوئنگ ٹو انجوائے اٹ آپ اس کو لائک بھی کریں گے اور انجوائے بھی کریں گے اور میری ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کچھ فیکٹس ہیں ہمارے ملک پاکستان میں جو چیزیں ہو رہی ہیں اس کے بارے میں تو آج کا جو ٹاپک میں نے سلیکٹ کیا ہے وہ ہمارا ملک جو ہے اس کے بارے میں بتانا ہے کہ ہم ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ اسٹرگل کے بعد ہمارے جو بڑے ہیں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور اس کے علاوہ جتنے بھی ان کے رفاقت ہیں انہوں نے بڑی محنتوں کے ساتھ ہم سب کے لیے اس ملک کو بنایا اس کو اسٹیبلش کیا اسے قائم کیا کہ پاکستان وجود میں آیا اسے کلمے کے نام پہ حاصل کیا گیا اور یہ ملک جو ہے وہ ہمارا پیارا ملک پاکستان جس میں ہم رہتے تو ہیں لیکن کچھ فیکٹس ہیں کچھ حقائق ہیں جس پر غور کرنا بہت ضروری ہے یہاں پر ون آف دا پوائنٹ آئی وڈ لائک ٹو مینشن ہیئر اسلامی ملک ہے نو ڈاؤٹ اور قرآن پاک اگر دیکھا جائے تو ہماری بڑی پیاری کتاب ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن پاک سے جو ہے وہ آپ استفادہ حاصل کریں بینگ اے مسلم آپ کو اس میں نفع ہے اس کو پڑھیں نماز پڑھیں قرآن پاک پڑھیں تو یہاں پہ میں قرآن پاک سے سلسلہ شروع کروں گا اور یہ بہت اہم ہے کہ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنا چاہیے اور روزانہ پڑھنا چاہیے اس کی ہیبٹ بنانی چاہیے کیونکہ بینگ اے مسلم اگر ہم دنیا میں اور آخرت میں نفع چاہتے ہیں تو ہمیں قرآن پاک جو ہے وہ پڑھنا چاہیے لیکن یہاں پہ کچھ حقائق ہیں جو آج آپ سنیں گے تو تھوڑے سے حیران رہ جائیں گے ہمارا ملک جو کہ ہمارا ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اسلام کے نام پہ اسے حاصل کیا گیا اب یہاں پہ فیکٹ کو سنیں گے نا آپ تو حیران رہ جائیں گے کچھ فیکٹس بڑے اہم ہیں اور اس کو آپ آخر تک اس ویڈیو کو دیکھیے گا ضرور اور اس کو لائک بھی کیجیے گا شیئر بھی کیجیے گا تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں کیونکہ بیسکلی بینگ اے انگلش لینگویج انسٹرکٹر میری یہ کوشش رہتی ہے کہ میں سوشل ایشوز کو بھی آپ کے سامنے لاؤں ہمارے معاشرے میں ہمارے ملک میں جو چیزیں بھی ہوتی ہیں اس کو آپ کے علم میں لانا میرا فرض بنتا ہے بینگ اے مسلم اور بینگ اے پاکستانی تو یہاں پر پہلا پوائنٹ آپ کو ضرور سننا چاہیے اور اس پہ غور بھی کرنا چاہیے وچ ایگزیکٹلی آئی آبزروڈ اینڈ فائنلی آئی تھاٹ آئی تھنک آئی شوڈ میک اے ویڈیو اباؤٹ دس سو دیٹس وائی آئی ہیو براٹ ٹو یو پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اسلامی ملک ہے اور قرآن پاک جو ہے وہ پیسوں سے ملتا ہے یعنی قرآن پاک کا ایک ہدیہ ہمیں دینا پڑتا ہے اسلامی ملک ہے اور قرآن پاک جب ہم کسی بھی مارکیٹ سے جو ہے وہ اس کا ہدیہ لے کر لیتے ہیں تو اس کے عوض ہمیں پیسے دینے ہوتے ہیں لیکن دوسری جگہ اگر ہم دیکھیں تو سم یہاں پہ فری ملتی ہیں یہاں پر سمیں جو ہے وہ فری مل رہی ہیں مفت میں مل رہی ہیں لیکن قرآن پاک پیسوں سے ملتا ہے جبکہ قرآن پاک تو جو ہے وہ یہاں پر اس کی تو ہمیں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ پیسوں سے نہیں ملنا چاہیے وہ تو لوگوں کو ایک دوسرے کو ہمیں ایک دوسرے کو جو ہے وہ گفٹ دینا چاہیے کیونکہ ہم اگر ایک دوسرے کو گفٹ دیں گے تو اس سے نفع حاصل ہو گیا ہمارے ایک ساتھی ہیں اور ہمارے کلیگ بھی ہیں اور میں نے ان کے پاس کام بھی کیا ہے تو ان کی ایک ہیبٹ مجھے بہت اچھی لگی کہ وہ قرآن پاک جو ہے وہ بچوں میں تقسیم کرتے تھے تو مجھے وہاں سے بڑا ایک میرے اوپر بڑا ایک اثر ہوا کہ یہ حقیقت بات ہے کہ ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو قرآن پاک جو ہے وہ لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں پیش کر رہے ہیں ان کو گفٹ کے طور پہ تو یہ پڑھیں گے تو نفع ہوگا تو قرآن پاک تو یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو ایسا گفٹ دینا چاہیے کہ آپ یہ لیں اس کو پڑھیں یہ تو اللہ کا دیا ہوا ہمارے لیے بہت بڑا انعام ہے جو کہ ہمیں اتنی پیاری کتاب جو ہے وہ ملی ہے ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے لیکن قرآن پاک پیسوں سے ملتا ہے اور سمیں جو ہے وہ مفت میں ملتی ہیں کتنی حیرانگی کی بات ہے یعنی آپ باہر نکلیں راستے میں روڈ پہ جا رہے ہیں یعنی سمیں مفت میں مل رہی ہیں لاؤڈ اسپیکر پہ اعلان چل رہے ہیں وہ اسٹور لگا کے بیٹھے ہوئے لڑکے آج کل اور سمیں مفت میں مل رہی ہیں دیکھیں کیا وقت آ گیا ہے کیا وقت آ گیا ہے ہنسی آتی ہے مجھے اچھا اس کے بعد دوسرا یہ کہ ڈولمن مال چلے جائیں آپ یہ شاپنگ سینٹر ہے تاریخ روڈ پہ ڈولمن مال وہاں آپ چلے جائیں بہت بڑا ڈولمن مال ہے
ठीक है, वहां पे अगर आप पानी मांगेंगे ना किसी से तो कहेंगे भाई मिनरल वाटर की बोतल खरीद लो, पैसों से मिलती है, ठीक है, मिनरल वाटर की बोतल जो है वो आप जब खरीदेंगे तो पैसों से मिलेगी, पानी तो नहीं मिलेगा आपको ऐसे, क्योंकि पैसे देने पड़ेंगे, पानी तो बेसिक नीड है, जबकि वो तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना, वो हमें पैसों से ख़रीदना पड़ेगा। जबकि एट द सेम टाइम अगर वहाँ पे देखें तो वाईफाई लगा हुआ है वो मुफ्त में है, भाई वाईफाई लगा हुआ है डॉल्फिन मॉल में मुफ्त में है, यूज़ करो, मज़े आ गए भाई, वाह क्या बात है। जबकि वाईफाई बेसिक नीड्स नहीं है, पानी पी के आदमी अपनी प्यास बुझाता है, पानी ज़िंदगी है, पानी से आदमी तस्कीन हासिल करता है, एनर्जेटिक हो जाता है, और अगर प्यासा बंदा हो तो उसके आसाब कमज़ोर हो जाते हैं और इंसान के अंदर कुदरत मुदाफियत भी ख़त्म हो जाती है जब पानी ना पिए वो काफ़ी देर तक। तो पानी तो नेमत है अल्लाह की, वो पैसों से बिक रहा है, पैसों से बिक रहा है भाई, और वाईफाई मुफ्त में यूज़ करो, डॉल्फिन मॉल जाओ, बड़े बड़े शहर बड़े बड़े यू नो शॉपिंग मॉल्स में आप ये देखें वाईफाई फ्री, अब तो पठानों के होटल में भी आप चले जाएं चाय पीने के लिए वाईफाई फ्री है भाई, फौरन लिखा हुआ है पठान भाई ने कि वाईफाई यहाँ पे फ्री है आप यूज़ करें, लाइनें लगी हुई हैं, चाय भी हो रही है भाई, चाय भी पी रहे हैं, वाईफाई भी यूज़ कर रहे हैं, वाह क्या स्टैंडर्ड है, देखें क्या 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 वक्त आ गया है। बड़े बड़े सेंटर्स, बड़े बड़े इदारे, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स जहाँ पानी की एक बोतल ख़रीदने के लिए आपको पैसे चुकाने पड़ते हैं, पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन वाईफाई फ्री है तो आप समझ जाएँ। इसी तरह कुरान पाक जो है वो तो फ्री होना चाहिए, हर जगह मौजूद होना चाहिए, जहाँ से आप लेने ले लें फ्री होना चाहिए, लेकिन आप ये देखें यानी कोई उसकी अल्लाह ताला ने तो इतनी प्यारी किताब हमें अता की, हमें तो एक दूसरे को गिफ्ट देना चाहिए, लेकिन आप जब उसको लेने के लिए किसी बुक स्टॉल पे जाएंगे तो आपको कीमत देनी होगी उसकी। तो कहने का मकसद ये है कि यानी ऐसी प्यारी किताब जिससे हमें इस्तफादा बहुत मिलता है और हमें हमें पढ़ने की सआदत नसीब होती है, रोज़ाना भी पढ़ते हैं बहुत से लोग और हमें भी पढ़ना चाहिए रोज़ाना, और मैं खुद चाहता हूँ कि मैं इसको पढ़ूँ, मेरी प्यारी किताब है। तो उसको परचेस करने के लिए यानी हमें एक हदिया देना पड़ता है, यानी हदिया यानी कहने का मकसद है पैसे देंगे तो कुरान पाक। अब कुरान पाक मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, बहुत प्यारे किस्म के बने हुए होते हैं, डिज़ाइनिंग उसकी होती है, कुछ की तहरीर बहुत अच्छी होती है, सफ़े अच्छे होते हैं, तो उसकी हमें पे करनी पड़ती है। तो वो देखा जाए तो यहाँ पर ये पॉइंट अराइज़ क्यों करता है, यूँ करता है कि आप ये देखें कि रास्ते से गुजर रहे हैं तो सिमें मुफ्त में मिल रही हैं, सिम फ्री है, आ जाएं ले जाएं, लेकिन कुरान पाक का हदिया देना है। तो ये सिस्टम मुझे समझ में नहीं आया, तो मैंने कहा कि इस पर वीडियो बनाई जाए, हमारी प्यारी किताब कुरान पाक जो कि हमें एक दूसरे को गिफ्ट देना चाहिए तोहफे के तौर पर, ताकि आप ये तोहफ़ा देंगी, ये तो बहुत बड़ा तोहफ़ा है, इसका अजर भी बहुत बड़ा है, तो इसको जब कोई पढ़ेगा, बल्कि आप एक को देंगे तो उसके घर के कई अफराद उसी कुरान पाक को पढ़ रहे होंगे, तो आपको कितना सवाब मिलेगा, और उसमें नफ़ा ही नफ़ा है, आखरत भी बन जाएगी, दुनिया भी बन जाएगी। इसीलिए मैंने ये मेंशन किया कि हमारे एक दोस्त हैं, हमारे एक साहब हैं जो कि एक सेंटर चलाते हैं, वो कुरान पाक जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करते थे इनाम के तौर पर, यानी कोई बच्चा पढ़ के अच्छा निकलता था तो वो डिस्ट्रीब्यूट करते थे। तो मुझे बड़ा वहाँ से बड़ा एक मेरे मुझे सेल्फ मुझे अंदर से बड़ा मैं मुतमईन हुआ उनसे कि ये तो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन जब दूसरी तरफ मैंने ये देखा कि सिमें मुफ्त में मिल रही है, कुरान पाक पैसे से मिल रहा है, तो मैंने यानी ये तो कहने का मकसद ही, या तो हर कुरान पाक यानी इतने होने चाहिए कि किसी को यानी उसको पैसे देने ही नहीं पड़े, यानी उसकी तो यानी कहने का मकसद ये है कि कुरान पाक जो है वो लोगों को एक दूसरे को तोहफे के तौर पर देना चाहिए, यानी कुरान पाक यहाँ फ्री नहीं है लेकिन सिमें फ्री है। तो ये एक पॉइंट है जो बहुत रेलिवेंट पॉइंट था, मैंने कहा इस पे वीडियो बनाऊं। और दूसरा ये कि मैं आपके इल्म में ये लाना चाहता हूँ कि ये बड़ी प्यारी किताब है, इसकी क्या अल्लाह ताला ने हमें जो अता की है, इसकी कीमत क्या मैं कह नहीं सकता कुछ, यानी ये तो बहुत ज़्यादा इससे बड़ी यानी इस दुनिया की सबसे कीमती तरीन चीज़ है, कीमती तरीन किताब है ये, आप अंदाज़ा लगाएं। तो आप ये देखें दुनिया की कीमती सोना मालोजर दौलत हीरे सब बेकार है इस किताब के आगे,
दुनिया की सबसे कीमती किताब, यानी किताब है, यानी ऐसी किताब जिससे नफा ही नफा है, दुनिया भी बन जाए आखरत भी बन जाए, और तोहफा दे दें किसी को तो सवाब जो है वो इतना मिले कि आप सोच भी नहीं सकते, ऐसी किताब। तो वो पैसों से दी जाती है, उसको हम पैसों से परचेस करते हैं, लेकिन सिमें मुफ्त में मिल रही है। तो ये कैसा कल्चर है, कैसा निज़ाम है, कैसा सिस्टम है? हमारा मुल्क है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। अच्छा, दूसरी जानिब ये चीज़ें जो हैं वो आप ये देखें कि बहुत सी चीज़ें, ये सिर्फ ये कुछ बातें नहीं है, बहुत सारी बातें हैं ऐसी, बहुत सारी अगर हम देखें तो बेसिक नीड्स जो हैं वो हमारे पास जो हैं वो हैं नहीं, और जो फजूलियात हैं जैसे कि सोशल मीडिया, इंटरनेट, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा सस्ती भी हैं, आसान भी हो गई, जिससे माशरे में बिगाड़ भी पैदा हो रहा है सोशल मीडिया से भी और इन चीज़ों से। अब इसका यूज़ यू नो इसका अच्छा यूज़ करना फ़ायदेमंद है, इसका मिसयूज़ करना जो है वो उसका लाजमी आते फ़ायदा नहीं है। तो जिस चीज़ का फ़ायदा नहीं है, जिसका नुकसान ही नुकसान है, उस वो हमारे माशरे में बढ़ती सी जा रही है, हर चीज़ बढ़ती जा रही है। दिखावा, कोई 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 एक बेकरी खुलती है ना तो बेकरी के सामने तमाशा हो जाता है, बलून लगाएंगे, म्यूज़िक लगाएंगे, डैग लगाएंगे बड़े बड़े अपनी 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 बेकरी की पब्लिसिटी के लिए, तमाशा करेंगे वहाँ पे, डिस्को डांस करेंगे और वहाँ पे गाने बज रहे होंगे, और लोग आके रोक रोक के बाइक्स पे रोक रोक के गाड़ियाँ रोक रोक के तमाशा देखेंगे, तमाशा बन गया है। बेकरी खुलती थी भाई, पता ही नहीं चलता था कोई बेकरी खुली है, कुछ दिन के बाद पता चलता था बेकरी खुली है। अब तो बेकरियाँ, मिठाई की दुकान खुल रही हैं, मेन रोड के ऊपर तमाशे हो रहे हैं, बलून लगाए हुए हैं, तो ख़वातीन मेकअप करके आई हुई हैं, तो पता नहीं क्या क्या तमाशे हो रहे हैं, तो पूरा तमाशा देखने के लिए लोग आए हुए हैं। तो अब ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा आम सी होती जा रही हैं, और जिसका कोई फ़ायदा नहीं, लोग इतने फारिग हैं, उनके पास इतना फालतू टाइम है कि वो वहाँ आके खड़े हो जाते हैं और ये सारा तमाशा देख रहे होते हैं। जिन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है वो हमारे माशरे में बढ़ती सी जा रही हैं, आप खुद देख सकते हैं, और ये सब चीज़ें वक्त के साथ साथ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। अभी रिसेंटली मैंने कुछ जगहों पे देखा कि नए नए सुपर स्टोर्स खुल रहे हैं। अच्छा, सुपर स्टोर खोल रहे हैं भैया, आप सुपर स्टोर खोलें, उसके आगे तमाशा करना, मेन रोड के सामने डैग लगा देना, बड़े बड़े बलून लगा देना, वहाँ पे गाने लगा देना, और जो तमाशेबाजियाँ करना, फिर लोग आ रहे हैं वहाँ से गुजर रहे हैं तो वो रोक रोक के देख रहे हैं, गाड़ियाँ रोक रहे हैं तो पीछे वाले डिस्टर्ब हो रहे हैं, किसी को आगे जाना है, कोई एम्बुलेंस है वो नहीं जा सकती। तो ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है हमारा, यहाँ पे इस्लाम का निफास जो है वो फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी होनी चाहिए, किसी को किसी की ज़ात से तकलीफ़ ना हो, कोई राह गुज़र कोई राह कोई रास्ते से गुज़र रहा हो तो उसको कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन यहाँ तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम यू नो प्रॉब्लम्स हैव बीन मल्टीप्लाइड, प्रॉब्लम्स तो डबल हो गई हैं, यू नो टाइम टू टाइम द प्रॉब्लम्स आर मल्टीप्लाइड, हमारे लिए तो डबल हो जाती हैं वो प्रॉब्लम, क्या गए हैं उसके बारे में। तो लिहाजा मैंने कहा कि इन पॉइंट्स को मेंशन करें, और मैंने ये पॉइंट यूँ मेंशन किए कि देखें ये सोचने की बात है कि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है तमाशा बढ़ता जा रहा है, और ये तमाशा कयामत की निशानियां भी हमें दिखा रहा है, कयामत जो है वो लाजमी आते वक्त के साथ साथ दिन आगे जा रहे हैं, तो अब जो है वो वबाएँ भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं और हमारे आमाल भी वैसे नहीं रहे हैं, हम उस तरह से नमाज भी नहीं पढ़ते, उस तरह से हमारे सजदे भी नहीं हैं, एक दूसरे के अपने दिल में एक दूसरे के लिए मोहब्बतें भी नहीं है, एक दूसरे के लिए कदूरतें हैं, एक दूसरे से हसद है, बुगज़ है, कीना है, सब कुछ है। तो अब ये सब चीज़ें हमें क्या इंडिकेट करती हैं ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं। तो लिहाजा मेरा ये वीडियो था, और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया क्योंकि मैंने जब देखा कि मैं बाहर निकल रहा हूँ, ये सब चीज़ें हो रही हैं, ये सब चीज़ें मैंने महसूस की कि आई थिंक आई शुड मेक अ वीडियो फॉर सच इश्यूज, सो एग्जैक्टली दैट्स व्हाई आई मेड दिस वीडियो, आई होप यू वुड हैव एंजॉयड द वीडियो। और मैं ये चाहता हूँ कि हमें एजुकेट करना चाहिए एक दूसरे को, ना सिर्फ मैं खुद को एजुकेट करूँ बल्कि हमें एक दूसरे के लिए काम करना चाहिए, एक दूसरे की तरक्की के लिए जो है वो आगे आना चाहिए, और एक दूसरे को ये समझाना चाहिए कि भाई ये दुनिया चार दिन की है, यहाँ चार दिन ही गुजारने हैं, यहाँ से लौटना भी है, तुम समझ रहे हो कि बस सारी ज़िंदगी यहीं रहना है मियाँ, नहीं ऐसा नहीं है, यहाँ नहीं रहना, यहाँ से निकलना है एक दिन, क्योंकि ये दुनिया मोमिन के लिए जो है वो कैदखाना है, और उस शख्स के लिए जो इस दुनिया की परवाह नहीं करता और अपने मामलात
جو ہے وہ اللہ کے سپرد کر دیتا ہے اور اللہ سے جو ہے وہ دریافت کرتا ہے. ہم سب ہی کرتے ہیں, ہر ایک ہی کرتا ہے, لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ لوگ ہیں نا ان کے ذہن میں یہ آ گئی یہ سوچ کے ایک سے دو کر لیں, دو سے چار کر لیں, کتنا کر لو گے بھائی, لوٹنا تو ہے نا ایک دن. تو بیسیکلی اس کی تیاری بھی کی جائے اور ہم سب کو کرنی چاہیے. تو لہٰذا آپ نے اس ویڈیو کو انجوائے بھی کیا ہوگا, اس کو لائک بھی کیجیے گا, شیئر بھی کیجیے گا اور دیکھتے رہیں میرے چینل کو. راہ فلاح کا یہ ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتا ہے, اس کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.